प्रणाम दोस्तों, मैं हूं संतोष कुमार और आप देख रहे हैं चैनल एस एंड टॉल्स। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक ड्रिल मशीन का। देखिए, खोल के देखते हैं। कैमल कंपनी का है। अनबॉक्सिंग करते हैं। मेरा चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा और बेल को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरा वीडियो आप पहले देख सकते हैं। तो इसमें एक मेनू दिया हुआ है जिसमें हर मॉडल का ड्रिल मशीन दिया हुआ है। देखिए, और इसको साइड में रखते हैं। क्या क्या है देखते हैं। पांच पीस ड्रिल बिट दिया हुआ है। एक दीवार में छेदा करने के लिए है। साइड रखते हैं। ये बीट दिया हुआ है, 13 पीस है। ये बोर्ड के लिए है और बीट टाइट करने के लिए। ये निकालते हैं। प्लास्टिक हटा देते हैं। कैमल का है। वेट लगभग 2 kg का है। ये बटन ऑन के लिए है। ऑन करने से घूमेगा। और ये वाला लॉक के लिए है। इस तरह ऑन करके दबा दीजिएगा तो लॉक हो जाएगा। ये घूमते रहेगा। फिर इसको दबाने से ये ऑटोमेटिक उठ जाएगा। इसको लाइन देते हैं, थोड़ा घुमा के देखते हैं। बीट देख लेते हैं। ये छोटा बीट है। 13 पीस दिया हुआ है ड्रिल बीट। 13 पीस का ड्रिल बीट सेट है। बोर्ड के लिए है। इसमें 5 पीस है। ये 1/4 mm का है। वन बाय 4 mm का है। थ्री बाय 16 mm का 2 पीस दिया हुआ है। 1/4 mm का 2 पीस है और एक पीस 1/16 mm का दिया हुआ है मोटा ड्रिल के लिए। ये इसको खोल के दिखाते हैं कितना मोटा है। ये 1/16 mm का ड्रिल बिट है, बड़ा छेदा करने के लिए। बस यही सब है। इसमें ड्रिल कैसे लगाया जाता है लगा के दिखाते हैं। इसे टाइट किया जाएगा।
इसको यहाँ लूज कर लीजिएगा। जब घूमने लगे तो चाबी से इसको घुमा घुमा के टाइट करना पड़ेगा। टाइट हो गया। पूरा टाइट करना पड़ेगा, नहीं करने से ड्रिल में छेदा नहीं होगा। इस तरह लाइन दे के घुमा के देखते हैं। देखिए लाइन दे दिए हैं। अब इसको दबने से घूमेगा, लेकिन हाथ बचा के इधर नहीं आना चाहिए, तो चोट वोट लगने का डर है, इसलिए यहाँ पकड़ के घूम रहा है। फिर इसको लॉक भी कर सकते हैं। दबा के छोड़ने से ही ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। दीवार को खड़ा करते हैं, थोड़ा पीछे को दबाना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं, हल्का सा अपने आप छेदा हो जाएगा। हाथ थोड़ा बचा के स्टिक को लगाते हैं। इसमें हम कील लगाएंगे, इसमें कील ठोकेंगे। चलिए अब कुछ भी टांगिए, हम हेडफोन टांग रहे हैं। ये हो गया। चलिए और दो को देखते हैं चेक करके। तो ये आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अगर छेदा बड़ा करना है तो बार बार धीरे धीरे करके किनारे किनारे घुमाना पड़ेगा, तो छेदा बड़ा हो जाएगा। इसमें हम छेदा हो गया। अब इसमें भी हम स्टिक लगाएंगे। स्टिक को थोड़ा स्टिक छेदा से थी होना चाहिए, चलिए घुसा देते हैं स्टिक को। अब इसमें स्क्रू लगाएंगे। पहले कांटी ठोक के दिखाएं, अब स्क्रू लगा के देखते हैं। स्क्रू लगा देते हैं। तो ट्रिम करने में थोड़ा सावधानी बरतना पड़ेगा। और आप इसको पेटीएम से मंगाए हैं, आप अमेजोन या पेटीएम से मंगा सकते हैं। इसका कीमत है 1200 रुपये। पेटीएम से मंगाए थे, हमको 200 रुपये कैशबैक मिला था, इसलिए स्क्रू लग गया। फिर जो आप टांगना चाहते हैं टांग सकते हैं, जो आप दीवार में लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। मैं टाइगर लगा दे रहा हूँ। खोलने के लिए भी उसी तरह विपरीत दिशा में घुमाइएगा, खुल जाएगा। बस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और बेल बटन दबा दीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप देखिएगा।